पांडे इलेक्ट्रॉनिक्स में आप सबका स्वागत है। ये है 35 वाट का एम्पलीफायर जिसको आज हम रिपेयर करने वाले हैं। ऐसा मेरे पास 2 एम्पलीफायर रिपेयर होने के लिए आया है। एक ये रहा और एक ये है। ये दोनों हाई वोल्टेज से जला हुआ है। तो सबसे पहले इसका प्रॉब्लम मैं दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं इसका ये दोनों पार्ट प्रोटेक्शन से हट गया है। तो अभी इसको बजा के भी देख लेते हैं। तो देखिए मैं वॉल्यूम को बढ़ा रहा हूँ। तो इसमें फटी फटी आवाज़ आ रही है। इसका दूसरा चैनल देख लेते हैं। इसका दूसरा चैनल सही बज रहा है। तो इसका जो ये फर्स्ट वाला पार्ट है इसमें फटी फटी आवाज़ आ रही है। ये दूसरा चैनल सही बज रहा है। तो आइए देखते हैं क्या प्रॉब्लम हुआ है। ये पार्ट प्रोटेक्शन में नहीं है, इसका मतलब इसका जो ट्रांजिस्टर है ये ट्रांजिस्टर खराब नहीं है। जो भी प्रॉब्लम है इसके ड्राइवर बोर्ड में है। तो पहले हम इसका वोल्टेज चेक कर लेते हैं कितना वोल्टेज आ रहा है। तो पहले हम इसके कलेक्टर पे वोल्टेज देख लेते हैं। यहाँ पे 55 वोल्ट आ रहा है जो कि सही आ रहा है। तो अभी हम इसके नीचे साइड भी देख लेते हैं। नीचे साइड भी वोल्टेज आ रहा है जो कि सही आ रहा है। यहाँ पे आप देख रहे हैं यहाँ पे 6 ट्रांजिस्टर लगा है। यहाँ पे 4 MJ 340 350 ट्रांजिस्टर लगा है। यहाँ पे 2073 और 1837 ट्रांजिस्टर लगा है इसके ड्राइवर बोर्ड में। तो यहाँ पे वोल्टेज देख लेते हैं। यहाँ पे हमारा हाई वोल्टेज आना चाहिए। यहाँ पे हमारा हाई वोल्टेज आना चाहिए यहाँ पे 100 वोल्ट के आसपास। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं यहाँ पे 31 वोल्ट आ रहा है और इस साइड हमारा 113 वोल्ट आ रहा है जो कि नीचे साइड सही आ रहा है। और यहाँ पे ये जो MJ 340 350 ट्रांजिस्टर लगा है यहाँ पे हमको 1.5 वोल्ट के आसपास वोल्टेज चाहिए। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं यहाँ पे 113 वोल्ट आ रहा है जो कि सही आ रहा है। और यहाँ पे जो MJ 340 350 लगा है यहाँ पे हमको 1.5 वोल्ट के आसपास मिलना चाहिए। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं 0.67 वोल्ट आ रहा है। अभी इसके नीचे साइड भी सेम वोल्टेज आ रहा है। और यहाँ पे हमको 80 वोल्ट के आसपास चाहिए जो कि यहाँ पे 8 वोल्ट आ रहा है। और यहाँ पे आप देख रहे हैं 87 वोल्ट 89 वोल्ट आ रहा है जो कि सही आ रहा है। तो हमारा जो भी प्रॉब्लम है वो ऊपर साइड है इधर। तो इधर हमको सप्लाई नहीं मिल रहा है। तो सप्लाई कहीं ना कहीं मिसिंग है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं यहाँ पे एक 1 ohms का रेजिस्टेंस लगा हुआ है। यहाँ पे वोल्टेज चेक कर लेते हैं। तो मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे हमको 110 वोल्ट के आसपास मिलना चाहिए। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं 31 वोल्ट आ रहा है। इस साइड भी देख लेते हैं। तो इस साइड हमारा 113 वोल्ट आ रहा है और इस साइड हमारा 31 वोल्ट आ रहा है। तो अगर इस साइड 113 वोल्ट आ रहा है तो इस साइड भी 113 वोल्ट आना चाहिए। इसका मतलब ये रेजिस्टेंस जो है ओपन हो गया है। तो हम इसके जगह पे दूसरा रेजिस्टेंस लगाते हैं फिर देखते हैं।
देखिए फ्रेंड्स, ये जो रेजिस्टेंस है, ये 1 ohms का रेजिस्टेंस था, इसको मैंने बदल दिया है। और अभी इसका वोल्टेज देख लेते हैं। तो अभी इसका वोल्टेज देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे 91 वोल्ट के आसपास आने लगा है, और इधर साइड भी 91 वोल्ट आ रहा है। और ये जो इस पे हमारा वोल्टेज नहीं आ रहा था, तो इस पे हमारा वोल्टेज जो है 92 वोल्ट आ गया है। और इस साइड हमको 1.5 वोल्टेज चाहिए, तो यहाँ पे 1.5 वोल्टेज आ गया है। यहाँ पे 80 वोल्ट, यहाँ पे मैंने सीरीज में मशीन लगाया है तो वोल्टेज कम आ रहा है, तो ये भी वोल्टेज सही हो गया है। तो अभी इसको बजा के फिर देखते हैं कि प्रॉब्लम ख़त्म है या वैसा ही है। तो आप सुन सकते हैं आवाज़ जो है सही हो गया है।